धर्मवीर भारती जी की कनुप्रिया इतिहास समुद्र स्वप्न, जिसकी शेष सैया पर तुम्हारे साथ युगों युगों तक क्रीड़ा की है। आज उस समुद्र को मैंने स्वप्न में देखा कनु। लहरों के नीले अवगुंठन में जहां सिंदूरी गुलाबी जैसा सूरज खिलता था, वहां सैकड़ों निष्फल सीपियां छटपटा रही हैं और तुम मौन हो। मैंने देखा कि अगणित विक्षुब्ध विक्रांत लहरें फेन का शिरस्त्राण पहने, सिवार का कवच धारण किए, निर्जीव मछलियों के धनुष लिए युद्ध मुद्रा में आतुर हैं। और तुम कभी मध्यस्थ हो, कभी तटस्थ हो, कभी युद्धरत। और मैंने देखा कि अंत में तुम थक कर इन सब से खिन्न, उदासीन, विस्मित और कुछ कुछ आहत मेरे कंधों से टिककर बैठ गए हो। और तुम्हारी अनमनी भटकती उंगलियां तट की गीली बालू पर कभी कुछ लिख देती हैं। किसी उपलब्धि को व्यक्त करने के अभिप्राय से नहीं, मात्र उंगलियों को ठंडे जल में डुबोने का क्षणिक सुख लेने के लिए। आज उस समुद्र को मैंने स्वप्न में देखा कनु। विष भरे फेन, निर्जीव सूर्य, निष्फल सीपियां, निर्जीव मछलियां, लहरें नियंत्रण ही होती जा रही हैं और तुम तट पर बाह उठा उठाकर कुछ कह रहे हो, पर तुम्हारी कोई नहीं सुनता, कोई नहीं सुनता। अंत में तुम हार कर, लौट कर, थक कर मेरे वक्ष के गहराओं में अपना चौड़ा माथा रखकर गहरी नींद में सो गए हो। और मेरे वक्ष का गहराव समुद्र में बहता हुआ बड़ा सा ताजा क्वारा मुलायम गुलाबी वटपत्र बन गया है, जिस पर तुम छोटे से छौने की भांति लहरों के पालने में महाप्रलय के बाद सो रहे हो। नींद में तुम्हारे होंठ धीरे धीरे हिलते हैं। स्वधर्म, आखिर मेरे लिए स्वधर्म क्या है? और लहरें थपकी देकर तुम्हें सुलाती हैं। सो जाओ योगीराज, सो जाओ, निद्रा समाधि है। नींद में तुम्हारे होंठ धीरे धीरे हिलते हैं। न्याय अन्याय, सत असत, विवेक अविवेक, कसौटी क्या है? आखिर कसौटी क्या है? और लहरें थपके देकर तुम्हें सुला देती हैं। सो जाओ योगेश्वर, जागरण स्वप्न है, छलना है, मिथ्या है। तुम्हारे माथे पर पसीना झलक आया है और होंठ कांप रहे हैं और तुम चौंक कर जाग जाते हो और तुम्हें कोई भी कसौटी नहीं मिलती और जुए के पासे की तरह तुम निर्णय को फेंक देते हो। जो मेरे पैताने हैं वह स्वधर्म, जो मेरे सिरहाने हैं वह अधर्म। और यह सुनते ही लहरें घायल सांपों सी लहर लेने लगती हैं और प्रलय फिर शुरू हो जाती है। और तुम उदास होकर किनारे बैठ जाते हो और विषादपूर्ण दृष्टि से शून्य में देखते हुए कहते हो, यदि कहीं उस दिन मेरे पैताने दुर्योधन होता तो। आह, इस विराट समुद्र के किनारे ओ अर्जुन, मैं भी अबोध बालक हूं। आज मैंने समुद्र को स्वप्न में देखा कनो। तट पर जल देवदारुओं में बार बार कंठ खोलती हुई हवा, तट पर जल देवदारुओं में बार बार कंठ खोलती हुई हवा के गूंगे झकोरे बालू पर अपने पदचिन्ह बनाने के करुण प्रयास में बैसाखियों पर चलता हुआ इतिहास। लहरों में तुम्हारे श्लोकों से अभिमंत्रित गांडीव गले हुए सिवार सा उतरा आया है और अब तुम तटस्थ हो और उदास। समुद्र के किनारे नारियल के कुंज हैं और तुम एक बूढ़े पीपल के नीचे चुपचाप बैठे हो, मौन, परिश्रमित, विरक्त और पहली बार जैसे तुम्हारी अक्षय तरुणाई पर
थकान छा रही है और चारों ओर एक खिन्न दृष्टि से देखकर, एक गहरी सांस लेकर तुमने असफल इतिहास को जीर्ण वसन की भांति त्याग दिया है और इस क्षण केवल अपने में डूबे हुए, दर्द में पके हुए तुम्हें बहुत दिन बाद मेरी याद आई है। कांपती हुई दीप लौ जैसे पीपल के पत्ते एक एक कर बुझ गए। उतरता हुआ अंधियारा, समुद्र की लहरें अब तुम्हारी फैली हुई सांवरी शिथिल बाहें हैं। भटकती सीपियां तुम्हारे कांपते अधर, और अब इस क्षण तुम केवल एक भरी हुई, पकी हुई गहरी पुकार हो, सब त्याग कर मेरे लिए भटकती हुई।